तो हेलो गाइस, आज हम आए अपने फ्लैट पर सफाई करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा ही गंदगी हो चुकी है और दिवाली है तो साफ़ सफाई तो ज़रूर करनी चाहिए। तो यहाँ पर हम करते हैं सबसे पहले सफाई। हमारी सफाई अभी जारी है। सफाई करने के बाद अब हम लगाते हैं दिए, क्योंकि आज है धनतेरस। तो मैंने पूरे घर में दिए लगा दिए थे और बाबा ने भी यहाँ पर दिए लगा दिए। सफाई करते करते हो चुकी है शाम, तो अब हम चलते हैं अपने घर की ओर। रूम का हमने लगा दिया है ताला और ये हमारा रूम जो है 4th फ्लोर पे है। प्रद्युम्न सबसे आगे चल रहा है, तो रात के टाइम पर बाहर बहुत अच्छा लगता है। तो चलो चलते हैं। ये हम आ चुके हैं बेगदा। आप मिलते हैं घर पे। तो घर पे आके मैंने बना दिए हैं दिए। आज से ही दिए रखने स्टार्ट हो जाते हैं। तो आप सभी को हैप्पी धनतेरस। सारे दिए रख चुके हैं और अब अंदर मम्मी बना रही हैं मठरी।